तो दोस्तों ये बात तो सबको पता चल ही चुकी है कि डंकी वाला जेठालाल के साथ फ्रॉड करके भाग गया है और अब चालू पांडे भी डंकी वालों को ढूंढने पर लग गए हैं। और दोस्तों जैसा आपने रिसेंट प्रोमो में देखा कि सोसाइटी कंपाउंड में कूलिंग किंग के सारे फ्रिज कोई ला जाता है और ये देख के जेठालाल काफी खुश हो जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर ये सारे फ्रिज सोसाइटी में कौन लाया और क्यों। वैसे दोस्तों आखिर आगे क्या होने वाला है ये जानने के लिए देखते रहिए तारक मेहता का उल्टा चश्मा। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं जल्दी।